सो व्हाट्स अप गाइस, कैसे हो आप सब लोग। तो आई होप आप सब ठीक हो गए। तो आज की वीडियो में हम लोग खेलने वाले हैं, क्या खेलने वाले हैं? कार रेसर 3D, पता नहीं, कार मास्टर 3D आई थिंक। तो चलो यार स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि आज हमारे साथ दो मेहमान, जिनका नाम है ऑगी और जैक। चलो यार, अभी मैं तुम लोगों को ऑगी और जैक तो कहीं गए हुए हैं, तो मैं तुम लोगों को उनसे बाद में मिलवाता हूँ। पहला मैच मैं ही खेल लेता हूँ। बाय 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 बाय। भाई क्या हुआ, क्या हुआ? अरे भाई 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 भाई, अरे नहीं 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 नहीं, अरे नहीं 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 नहीं। अबे यार, चलो यार जल्दी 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 यार। शिट यार मौके पे यार फिफ्थ आया हूँ यार मैं। शिट यार, फर्स्ट आने वाला था यार। ए भैया, नहीं। अबे ये कौन है? अरे शेरी, ये कौन है? अरे भैया, जान भैया ने तो पहले ही साथ कर ली। और तेरी आवाज को क्या हो जाता है यार? अरे भैया आपने हमारे बगैर ही साथ कर दी, मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। अभी मेरी बारी है, चलो यार। ओए मुन्ना, तेरी बारी कहाँ से आ गए? तू सबसे लास्ट में आएगा, बिकॉज यू आर नूब नूब नूब। अरे भैया ऐसे तो मत बोलो ना, आपके साथ ही किया है मैंने भी। ओए अभी हमने किया ही कहाँ है जो तू मुझे कह रहा है? अरे भैया ये क्या भूल गया? अबे मुझे क्या पूछ रहा है? अरे रान भैया आपको पूछ भी कौन रहा था? अच्छा, मैं तो जैक भैया को पूछ रहा था। ओए मुन्ना, अब मेरा भाई खेलेगा। जैक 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 मुन्ना जैक। अरे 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 अरे, अबे गाड़ी को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है। अबे बचाओ। ए भैया क्या हो रहा है? क्या हो गया? ओए मुन्ना ये बहुत मुश्किल है ये चलाना। एक बंदा क्यों मर गया? मुन्ना मुन्ना मुन्ना, मेरी गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो गया। मुन्ना, ए भैया क्या बातें कर रहे हो? इसके अंदर गाड़ी का पेट्रोल खत्म नहीं होता, बहाने मार रहे हो। अरे मुन्ना ये क्या चीज है? ए भैया जल्दी करो। ओए मुन्ना, मेरे पीछे बहुत ज्यादा चीजें लग जाती है, मैं क्या करूँ? अभी देख मुन्ना, मैं इन सबसे कितना आगे लेकर जाऊंगा। अरे मुन्ना मेरा टच नहीं चल रहा। अरे वाला जीत गए। अरे मुन्ना सिक्स आ गया मैं। ए भैया आप मेरे ज्यादा के बोलने लग गया। ओए सॉरी सॉरी, गलती से बोलने लग गया था, माय मिस्टेक। तो गाइस अभी आप लोग देख सकते हो कि जो है जैक भी हो गया है ऑफ। तो चलो यार अभी ऑगी की बारी है, तो ऑगी पधारिए, लेट्स रेस। ए भैया मुझे नहीं लगता कि मैं जीत के आऊंगा, क्योंकि मैं नूब ठहरा। ओए मुझे भी यही लगता है। अजान भैया आपको क्या लगता है? अरे नहीं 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 यार, ऑगी जीत के आएगा। अरे ऑगी भैया मनुष्य क्यों बन गए हैं? अरे यार तेरी आवाज को क्या हो जाता है?
ओए अजान भैया, मुझे लगता है कि आप इस वक्त सही नहीं खेल रहे। अबे क्यों नहीं खेल रहा? ये देख, सेकंड आ गया। अरे अजान भैया, फर्स्ट आके दिखाओ। मनहूस फिफ्थ कर दिया मुझे। ओह, बच गया। अबे भाई, अभी गिर जाता मैं। अरे अरे भैया, मैं खेल रहा हूँ, आप कैसे गिर जाता है? ओए सॉरी। तो गाइस अभी है फर्स्ट पोजीशन में और ऑगी फर्स्ट पोजीशन में। खत्म। वूहू ऑगी, बहुत बड़ी, बहुत ज्यादा तुझे बधाइयाँ हो, बधाइयाँ हो, बधाइयाँ हो। तो यार तूने ट्रॉफी जीत के आ गया यार। अभी तक सारे मेडल जीत गए थे, तूने ट्रॉफी जीती है। तो चलो यार, एक और मैच हो जाए। अभी तो मैं भी करके दिखाऊंगा यार तुम लोगों को। अबे यार, ये क्या यार? तो गाइस मैं आपको रेस में मिलता हूँ, रेस में मिलता हूँ ना, जाओ ना। तो गाइस अभी रेस स्टार्ट होने वाली है, तो चलो यार। लेवल 4 आ चुका है यार, शिट। अब वही सारे आगे निकल जा रहे हैं, तो मैं भी लिख लूंगा सबसे आगे। भैया अच्छे से खेलना, ये बहुत मुश्किल लेवल है। अरे मेरा लिए तो ये कुछ भी नहीं है यार। भैया, लेकिन जाग भैया के लिए तो होंगे ना। अरे उसके बारे में मुझे नहीं पता यार। ओए मुन्ना, मेरे लिए तू ऐसा कैसे बोल सकता है? अरे जाग भैया, मैं तो बात मजाक कर रहा था, आप तो बुराई मान गए। अरे यार, सेकंड आ गया। अरे यार भैया, कोई बात नहीं, वेल प्लेड, वेल प्लेड। और तू मेरा मजाक उड़ा रहा है क्या? अरे यार भैया, आज कल तो भलाई का कोई मजा नहीं रही है। ले लो, अब भी ट्रॉफी मिल गई। ओए मुझे भी ट्रॉफी लेनी है। अभी तो मैं ट्रॉफी क्या पूरा दुनिया ले लूंगा। सपना में। ओए मुन्ना, तूने क्या बोला? अरे उसने कुछ नहीं बोला, तुम तो मार ही दोगी उसे। अरे अजान भैया, बहुत बहुत थैंक यू, आपने मुझे बता लिया। अरे तूने बोला क्या अभी? मुझे सुना ही नहीं दिया। अरे मैंने कुछ भी तो नहीं बोला। अच्छा ठीक है, देख लेंगे। तो यार ये टनल कितनी प्यारी है। ओह कंटेनर है ये। अरे अच्छा, मुझे तो पता ही नहीं था। अरे अजान भैया, क्या हो गया? बीमार हो गई हो क्या? यार बीमार तो मैं बहुत ज्यादा हो गया हूँ। और ये मैं आ गया। ओए अच्छा, तू आ गया फर्स्ट। यार मुबारक हो, यार मुबारक हो, फर्स्ट पोजीशन लेके आया मेरा शेरा। अरे अजान भैया, बस आपकी देर थी, आप भी हो जाते तो कितना मजा आता। और तू सही कह रहा था। गाइस आज की वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक करो, चैनल पे नहीं हुआ तो सब्सक्राइब करो, वीडियो पसंद आई तो शेयर करो। है ये कौन था? अरे शेयर करो, सॉरी वो आवाज इधर उधर आ जाती है ना थोड़ा। तो गाइस मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अब बिल्लियों चुप हो जाओ।